हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सुहेल अहमद। दोस्तों, सर्दियां शुरू होने पर बच्चों को खांसी, जुकाम, सांस की गति तेज हो जाना, पसलियां चलना और न्यूमोनिया जैसी शिकायत बहुत आम हो जाती है। और कभी-कभी बच्चों में ये बीमारियां भयानक रूप धारण कर लेती हैं। तो अब डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक ऐसी गोली के बारे में बताऊंगा जिससे सर्दी आपके बच्चों से बहुत दूर रहेगी। वो है लोका मेहर कस्तूरी गोलियां। ये छोटे बच्चों में बहुत ही लाभदायक गोलियां हैं। इसकी डोज आपको स्क्रीन पर मिल जाएगी। ये आपको किसी भी किराना की दुकान से या फिर अमेज़न से आपको मिल जाएगी।